हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हिसार जीजेयू हिसार में क्लर्क रिक्रूटमेंट के संबंध में है। और यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि क्लर्क की यहाँ पर 22 पोस्टें हैं और इसके संबंध में ये इन्फॉर्मेशन है। और वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन पता चल सके। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी डॉक्टर सतवीर सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने विश्वसनीय यूट्यूब चैनल कॉम्पिटिटर्स चौपाल पर। दोस्तों, इस चैनल पर मैं आपके लिए गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड प्रत्येक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए लेकर के आता रहता हूं, जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होती है, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होती है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑन कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो सके। तो बढ़ते हैं जल्दी से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की तरफ। और ये है जीजेयू में जो क्लर्क की 22 पोस्ट निकली हुई थी, इसका जो टाइपिंग का जो टेस्ट है दोस्तों, उसके लिए एडमिट कार्ड अपलोड हो चुके हैं साइट पर। और ये जो गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है gjuonline.ac.in, इस पर जाकर के आप अपने जो एडमिट कार्ड हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर सिर्फ आपने यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना है और आप अपने जो एडमिट कार्ड हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और जो टेस्ट है इसका जो ड्यूरेशन है वो 10 मिनट का रहने वाला है। और यहाँ पर जो टाइपिंग की जो स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश के लिए है और 25 वर्ड्स पर मिनट हिंदी के लिए है। तो ये कंपलसरी है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं फॉर द कैंडिडेट, वो मैं आपको जो मेन इंस्ट्रक्शंस हैं वो रिपीट कर देता हूँ। क्या है कि जो टाइम ड्यूरेशन है वो 10 मिनट का है और कैंडिडेट शुड बी प्रेजेंट एट द एग्जामिनेशन सेंटर 30 मिनट्स बिफोर स्टार्ट ऑफ द टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट से आपको आधा घंटा पहले कैंडिडेट को पहुंचना है और इसके बाद कैंडिडेट को सेंटर में अलाउड नहीं होगा। इसी तरह से कैंडिडेट शुडंट ब्रिंग एनी अदर पेपर एक्सेप्ट वैलिड एडमिट कार्ड। तो एडमिट कार्ड जो है आपका, उसके अलावा और कोई जो पेपर हैं वो आप लेकर के नहीं जाएंगे। एंड 1 ओरिजिनल आइडेंटिटी प्रूफ विद फोटो। और एक और जो प्रूफ है, जैसे आपका आधार कार्ड है तो वो आप लेकर के जाएंगे। कैंडिडेट विदाउट हैविंग प्रॉपर एडमिट कार्ड एंड आईडी प्रूफ शैल नॉट बी अलाउड इन द एग्जामिनेशन। और बिना आपका एडमिट कार्ड के और बिना किसी भी और दूसरे प्रूफ, जैसे आधार कार्ड है आपका और कोई ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह है, जो भी है दूसरा जो प्रूफ है, या आपका जो वोटर आईडी कार्ड है, तो उनमें से कोई भी एक प्रूफ और साथ लेकर के जाएं। और आगे है कि एफेक्स लेटेस्ट सेल्फ अटेस्टेड पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ ऑन एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड पर आपने पासपोर्ट साइज सेल्फ अटेस्टेड कलर्ड फोटो चस्पानी है, अटैच करनी है और उस पर अपने साइन करने हैं, सेल्फ अटेस्ट करना है। इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड ऑन कंप्यूटर इन टाइपिंग सॉफ्टवेयर और कैंडिडेट विल बी रिक्वायर्ड टू टाइप एज मैनी वर्ड एज पॉसिबल इन दी ड्यूरेशन ऑफ 10 मिनट्स। 10 मिनट में कैंडिडेट को ज़्यादा से ज़्यादा जो जितने वो कर सकता है वर्ड, वो आपने टाइप करने हैं 10 मिनट में। और ये कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट है आपका। और काउंटडाउन टाइमर कंप्यूटर की डिस्प्ले पर आपको मिल जाएगा। उसमें जो आपका रिमेनिंग टाइम है, जैसे 10, 9, 8, 7, इस तरह से ये काउंटडाउन टाइम चलता रहेगा। इफ़ योर कंप्यूटर इज लॉक्ड और स्विच्ड ऑफ or for any type of technical help please inform a nearby invigilator immediately। यदि आपका कंप्यूटर में कोई दिक्कत आती है तो आप जो वहाँ पर इन्विजिलेटर हैं तो उससे आप हेल्प ले सकते हैं। नो कैंडिडेट शैल बी परमिटेड टू लीव द एग्जामिनेशन सेंटर अर्लियर देन द टाइम फिक्स्ड फॉर द एग्जामिनेशन। और आगे है कि कैंडिडेट मस्ट पुट देयर सिग्नेचर ऑन द अटेंडेंस शीट इन द प्रेजेंस ऑफ इन्विजिलेटर इन द एग्जामिनेशन हॉल। एग्जामिनेशन हॉल में कैंडिडेट ने अपनी जो अटेंडेंस शीट है उस पर साइन करने हैं। और किसकी प्रेजेंस में? इन्विजिलेटर की प्रेजेंस में। और आगे ऐसे ही एक कि कंप्यूटर सिस्टम अलॉन्ग विद कीबोर्ड विल बी प्रोवाइडेड एट द एग्जामिनेशन वेन्यू। वहीं पर आपको ये जो कंप्यूटर सिस्टम और कीबोर्ड मिलेगा वही देंगे। और
However, if candidate willing to bring his her own keyboard, the same can be replaced with already provided keyboard। और यदि कोई कैंडिडेट जिसने अपना खुद का कोई कीबोर्ड लेकर के आता है तो वो अपना रिप्लेस कर सकता है। तो those candidate who want to appear in Hindi typing test are informed that their typing test in Hindi will be conducted on MS Notepad software with Hindi fonts as कृति देव, और ये है 010। तो इसमें कृति देव में आपका जो है ये टाइपिंग होगा। और आगे दिया है द कंसेंट टू अपीयर इन हिंदी टाइपिंग टेस्ट एट द टाइम ऑफ अटेंडेंस इन इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। और कैंडिडेट विल हैव टू गिव देयर कंसेंट, कैंडिडेट को अपनी सहमति देनी है टू अपीयर इन हिंदी टाइपिंग टेस्ट एट द टाइम ऑफ अटेंडेंस ऑफ इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट के समय ही आपको जो कैंडिडेट हैं उनको अपनी एक्सेप्टेंस, अपनी सहमति, अपनी कंसेंट देनी है कि वो हिंदी टाइपिंग टेस्ट भी देना चाहते हैं या नहीं। ब्रिंगिंग ऑफ मोबाइल फोन, पेजर्स और एनी अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इन द प्रेमिसेस ऑफ द एग्जामिनेशन सेंटर इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड। तो ये चीज़ें आपने भाई नहीं लेके जानी है, मोबाइल फ़ोन वगैरह है, पेजर और कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह है। और आगे है कि दिस एडमिट कार्ड इज़ प्रोविजनल, ठीक है, ये कोई टीएडी नहीं मिलेगा और एनी डिस्प्यूट के लिए, ठीक है। और ये मेन जो इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, इंस्ट्रक्शंस हैं, ये आपके साथ जो मैंने शेयर की हैं, तो इनका आप ध्यान रखिएगा और साथ में अपनी जो टाइपिंग स्पीड है उसको मच मोर कीजिएगा। और ये जो अपने एडमिट कार्ड हैं इनको डाउनलोड कर लीजिएगा। थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक इन एडवांस।